अगर ये फैक्ट तुम शेर को सुनाओगे तो चीता से तेज भागेगा। सही में यार। एक जिराफ की टांगें इतनी लंबी होती हैं कि जमीन पर मौजूद पानी पीने के लिए अपने आगे को टांगों को फैलाना पड़ता है या फिर मोड़ना पड़ता है, क्योंकि इनके 6 फीट गर्दन भी जमीन पर पहुंचने में असमर्थ होते हैं। नंबर 2, दुनिया भर में शेरों की 2 प्रजातियां पाई जाती हैं, एशियाटिक लायन और अफ्रीकी लायन। नंबर 3, डॉल्फिन के सूंघने की क्षमता इंसानों से 10 गुना ज़्यादा होती है, लेकिन फिर भी इनको बदबू और खुशबू का पता नहीं चलता। नंबर 4, सबसे लंबे पंजों वाला डायनासोर थेरिजोनोसोरस है। इसके पंजों का आकार 1 मीटर लंबा हुआ करता था। नंबर 5, यदि आप एक तोते को बोलना सिखाते हैं और बाद में उसे जंगल में छोड़ देते हैं तो बाकी तोते को भी बोलना सिखा सकता है। वीडियो पसंद है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।